450 पकड़ो 450 450 में गोली कर दे वो बोलो वो भी 450 बड़े भाई के 450 पकड़ो उनके 450 500 बड़ा बड़ा है 500 रुपये बड़ा माल 500 रुपये संतोष वो 550 600 रुपये यानी बनो ना 600 रुपये देखो मान देखो 600 रुपये मान देखो पला बड़ा है 600 रुपये जाने मशीर 600 रुपये मैं 300 का डब्बा 200 700 750 800 850 850 900 950 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये 1000 रुपये हाँ उधर चलो बा ये लाटा खा लो उधर के बोले ला लो ये 100 रुपये का क्षमा 100 रुपये के चार आगे ना बा चलो जाओ आगे बढ़ो ये नको से मसे सदा 100 रुपये 100 200 रुपये वो दे तो ये भी ले पड़ा ये 150 लिख खाला को 150 दोनों मिला दो यार
ಅಂದ ಹೋಗಿ ಉಂಡಲ್ಲ ಎಲ್ಲ ಒಂದೇ ಲಾಡ್ ಮಾಡ್ಬಿಡು ಒಂದೇ ಲಾಟ್ ಕೊಡಿ ಸರ್ पूरे लाट देखो ये गाड़ी नहीं बोल रहा हूँ ये ट्रेन होता है ಸಡನ್ ಬಾರ ಸೈಡ್ ಮಾಡ 30 के ट्रेन ಇದು ಪೂರಿ ಲಾಟಿಸ್ ಕಟ್ತಮ್ಮ ನೋಡ್ರ ಎಲ್ಲ ಲಾಟಿ ತೆಗೆದು ಬಿಡ್ತಾರೆ 500 600 700 800 800 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये 900 रुपये गाड़ी है 850